दोस्तों, क्या आपने कभी सोचा है कि भारतीय रेलवे में आईसीएफ कोच वाली ट्रेनों के एसी कोच में पंखे क्यों लगे होते हैं, जबकि रेलवे में एलएचबी कोच वाली ट्रेनों के एसी कोच में पंखे क्यों नहीं लगे होते हैं। दोस्तों देखिए, दरअसल भारतीय रेलवे में जो आईसीएफ कोच वाली ट्रेन होती है उसमें एसी और पंखे को चलाने के लिए जो बिजली की सप्लाई दी जाती है, उस बिजली को आईसीएफ कोच के नीचे पहिए के पास लगे अल्टरनेटर को चलाकर बनाया जाता है। जब कोई भी आईसीएफ कोच वाली ट्रेन पटरी पर चलती है तो आईसीएफ कोच के नीचे पहिए के पास लगी अल्टरनेटर घूमती है, जिससे बिजली का उत्पादन होता है और उस बिजली के द्वारा आईसीएफ कोच के एसी कोच में लगी एसी चलती है। वहीं अगर आईसीएफ कोच वाली ट्रेन रेलवे स्टेशन पर खड़ी रहती है तो आईसीएफ कोच के नीचे लगे बैटरी बॉक्स के द्वारा आईसीएफ कोच के एसी कोच में लगे पंखे को